नमस्कार, आप देख रहे हैं NBC 24। मैं हूं आपके साथ मानसी। जांच के लिए पटना पहुंच गई है रेलवे भर्ती बोर्ड की हाई पावर कमेटी। छात्रों से की मुलाकात। रेलवे RRB NTPC की परीक्षा में गड़बड़ी को लेकर रेलवे भर्ती बोर्ड की हाई पावर कमेटी बुधवार को पटना पहुंची है। इस उच्च अधिकार समिति में अध्यक्ष के रूप में रेलवे बोर्ड में कार्यरत प्रधान कार्यकारी निर्देशक दीपक पीटर, सदस्य सचिव के रूप में रेलवे बोर्ड में कार्यकारी निर्देशक स्थापना राजीव गांधी, जबकि सदस्य के रूप में 3 लोगों को नामित किया गया है। इसमें पश्चिम रेलवे के मुख्य कार्मिक अधिकारी आदित्य कुमार, रेलवे भर्ती बोर्ड चेन्नई के अध्यक्ष जगदीश अलगर और रेलवे भर्ती बोर्ड भोपाल के अध्यक्ष मुकेश कुमार गुप्ता शामिल हैं। आपको बता दें कि कमेटी के पहले दौरे के दिन 2 फरवरी को NTPC CBT 1 के परिणाम से जुड़े छात्रों की परेशानियों के साथ सुझाव को सुनने के लिए RRB महेंद्र घाट पटना में खोले गए कैंप पहुंचकर उसका निरीक्षण किया। वहां मौजूद लगभग 250 स्टूडेंट से फेस टू फेस मिलकर उनसे बात की गई है। इस दौरान RRB पटना और मुजफ्फरपुर के चेयरमैन भी यहां मौजूद थे। बाद में उच्च अधिकारी कमेटी के द्वारा दानापुर मंडल में खोले गए आउटरीच कैंप पहुंचकर उसका निरीक्षण किया। वहां उपस्थित लगभग 10 स्टूडेंट से मिलकर उनसे बात से अवगत हुए। जहां RRB के द्वारा 14-15 जनवरी 2022 को जारी NTPC की केंद्रीकृत रोजगार अधिसूचना CN के प्रथम चरण कंप्यूटर आधारित टेस्ट के परिणामों के संबंध में उम्मीदवारों द्वारा उठाए गए सवालों पर विचार करने के लिए एक उच्च अधिकार कमेटी का गठन किया गया है। उम्मीदवारों को अपनी शिकायतों को सामने लाने के लिए 16 फरवरी 2022 तक का समय दिया गया है और समिति इन शिकायतों की जांच करने के बाद 4 मार्च 2022 तक अपनी सिफारिशें प्रस्तुत करेंगे। गौरतलब है कि RRB NTPC रिजल्ट और ग्रुप D में CBT 2 की परीक्षा के खिलाफ देश के कई हिस्सों में छात्रों को जबरदस्त आक्रोश भड़का है। बिहार के ज्यादातर जिले में छात्र भारी हंगामा मचा रहे हैं। दरअसल रेलवे ने NTPC की CBT 2 की परीक्षा की तिथि 15 फरवरी से 19 फरवरी के बीच लेने की घोषणा की। वहीं NTPC CBT 1 की परीक्षा का परिणाम 14 जनवरी को दिया था। इसका रिजल्ट आने के बाद से छात्र लगातार आंदोलन कर रहे हैं। छात्रों का आरोप है कि कट ऑफ मार्क्स से लेकर दूसरे मामले में काफी गड़बड़ी हुई है। बता दें कि रेलवे भर्ती बोर्ड ने 2019 में ग्रुप C के पदों के लिए नोटिफिकेशन निकाला था। 37,000 पदों पर वैकेंसी निकाली गई। 2020 में आंदोलन हुआ, 2021 में परीक्षा ली गई, लेकिन रिजल्ट अब 2022 में दिया गया है। 14 जनवरी की रात 8 बजे रेलवे NTPC परीक्षा का रिजल्ट आया। जानकारी है कि इसका क्वालिफिकेशन इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन रखा गया था। दरअसल रेलवे ने NTPC यानी नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी के तहत नियुक्ति के लिए कई पदों पर परीक्षा ली गई थी। इंटर स्तर के पद के लिए जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट, ट्रेन क्लर्क, कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, जूनियर टाइम कीपर पद पर बहाली के लिए परीक्षा ली गई थी। ग्रेजुएशन लेवल के लिए कमर्शियल अप्रेंटिस, ट्रैफिक असिस्टेंट, गुड्स कार, सीनियर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, सीनियर टाइप कीपर और भी बहुत सारों के लिए निकाला गया था। इसी तरह के छोटे बड़े खबरों के साथ देखते रहे NBC 24।